तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये बिल्कुल अंदर चली गई है और इसके बाद हमें इसे जस्ट प्रेस कर देना है नीचे दोनों तरफ से। ये आप देख रहे हैं यहाँ पर दोनों तरफ से टक की आवाज़ आ चुकी है और हमारी रैम बिल्कुल ईजिली अच्छे से इंस्टॉल हो चुकी है। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ कि कितनी अभी इसमें रैम है मेरे लैपटॉप में। चलिए मैं देख लेता हूँ। यहाँ पर आपको जाना है सबसे पहले टास्क बार पर जाने के बाद टास्क मैनेजर पर, यहाँ पर जाने के बाद यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस के टैब पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको क्लिक करना है यहाँ पर लिखा हुआ है मेमोरी, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी मेरे इस लैपटॉप में 4 GB रैम है। अब हम इसमें अपनी रैम इंस्टॉल करेंगे और अगर हम देखेंगे कि हमारी रैम कंपैटिबल है तो यहाँ पर आपको 12 GB देखने को मिल जाएगी। तो चलिए चलते हैं, हम अपनी रैम को इंस्टॉल करते हैं, उसके बाद आकर फिर दोबारा चेक करते हैं कि क्या ये 12 GB हो चुकी है या नहीं। तो भाई लोग हम अपग्रेड करने वाले हैं इस एसर लैपटॉप की रैम। अभी इसमें 4 GB है जो कि आपको मैंने दिखा दी है। तो जल्दी से इसको हम कर लेते हैं बैक साइड और इसको बैक पैनल को यहाँ पर देख लेते हैं हम। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कई लैपटॉप्स में भाई बहुत से स्क्रू खोलने पड़ते हैं रैम को अपग्रेड करने के लिए, बट यहाँ पर सिर्फ एक स्क्रू यहाँ पर देख पाएंगे आप, बस इसको खोल लेना है हमने और जो हमारी रैम है वो अपग्रेड हो जाएगी। तो चलिए जल्दी से हम इसको रख लेते हैं नीचे और जल्दी से इसका एक स्क्रू खोल के रैम को वहाँ पर इंस्टॉल कर देते हैं। एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, अगर आप यहाँ पर सील हटा रहे हैं तो कई जगह पर लिखा होता है कि अगर आप सील को हटा रहे हैं तो भाई उसकी वारंटी ब्रेकेज हो जाती है। तो उस चीज़ का भी आप ध्यान रखिएगा कि अगर आपकी वारंटी पड़ी हुई है तो एक बार अपने कस्टमर केयर से बात कर लीजिएगा, उसके बाद ही हटाइएगा, ताकि ऐसा ना हो कि आपकी वारंटी ख़राब हो। तो उस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखिएगा। चलिए इसको अब थोड़ा सॉफ्टली हमें निकालना है यहाँ से, जो आपको जगह दिख रही है थोड़ा ध्यान से निकालना पड़ेगा। रैम इंस्टॉल करना सबसे इजी काम है, बस स्क्रू को थोड़ा ध्यान से खोलिएगा और स्क्रू ड्राइवर वही लीजिएगा जो कि उसके नट को सपोर्ट करता हो। किसी भी स्क्रू ड्राइवर से मत खोलिएगा, अदरवाइज़ क्या होता है कि जो उनके नट हैं वो ख़राब हो जाते हैं। तो ये लीजिए, ये बहुत ईजीली निकल चुका है। अब आप देखेंगे आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है रैम का स्लॉट, तो इसको आपने रैम से मिला लेना है। हमारे पास यहाँ पर किंगस्टन की 8 GB की रैम है जिसको आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। तो ये जो है भाई रैम, इसको आप देख रहे हैं यहाँ पर जो स्लॉट है उसको मैच कर लेना है। तो अगर हम ऐसे लगाने की कोशिश करेंगे तो आप देखेंगे भाई स्लॉट मैच नहीं करेगा। तो अब आप देख रहे हैं जस्ट इसको यहाँ पर ऐसे फिट कर लेना है और बहुत ही ईजीली इसको लगा लेना है। तो चलिए हम इसको यहाँ पर ऐसे फिट करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये बिल्कुल अंदर चली गई है और इसके बाद हमें इसे जस्ट प्रेस कर देना है नीचे दोनों तरफ से। ये आप देख रहे हैं यहाँ पर दोनों तरफ से टक की आवाज़ आ चुकी है और हमारी रैम बिल्कुल ईजिली अच्छे से इंस्टॉल हो चुकी है। बस अब हमें अपने स्क्रू को लगा देना है और हमारा रैम इंस्टॉल का काम फिनिश हो चुका है। अब हमें जाकर चेक करना है कि क्या हमारी रैम कंपैटिबल है कि नहीं और हमें 4 की जगह 12 GB शो कर रहा है या नहीं। भाई लोग अब हम अपने लैपटॉप को ऑन करेंगे। तो भाई लोग यहाँ पर जाकर हम चेक कर लेते हैं कि क्या हमारी रैम बढ़ चुकी है या नहीं। थोड़ा सा इसे रिफ़्रेश हो जाने दीजिए। नई रैम लगी है तो थोड़ा कई बार समय ले सकता है ये। तो हमें जाना है यहाँ पर टास्क बार में, उसके बाद टास्क मैनेजर, अब हमें जाना है परफॉर्मेंस में, उसके बाद जाना है मेमोरी। तो अब आप यहाँ पर मेमोरी देख पाएंगे, यहाँ पर आपको मैंने जैसा कि बताया था कि 12 GB लिख कर आ जाएगा।
तो यहाँ पर 12 GB लिख कर आ गया है, शायद आपको क्लियरली दिख रहा है कि नहीं, मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार। तो अब आपको ये 12 GB दिख रहा होगा, जो 12 GB लिख कर आ गया है, और जो अवेलेबल है वो है 11.9 GB। यहाँ पर आप मेमोरी में देख सकते हैं, यहाँ पर जो मेमोरी लिखी हुई है 1.8 GB जो कि यूजेबल है 15%, और 11.9 GB जो कि हमारे पास टोटल मेमोरी हो चुकी है। तो ये काफ़ी बढ़िया बात है, यानी कि जैसा कि मैंने आपको बताया वो सारी चीज़ें बिल्कुल सही थी। और अब आप देखेंगे तो जो स्लॉट यूज्ड हैं वो 2 of 2 बता रहा है, और जो हमारी मेमोरी है वो आप देख सकते हैं। उसके अलावा कैच मेमोरी 1 GB, इन यूज़ 1.9 GB ही है, अवेलेबल 9.9 GB, यानी अब आप कोई भी जो हैवी गेम्स हैं वो भी इसमें खेल पाएंगे। उसके अलावा कोई भी आप जो सॉफ्टवेयर चलाते हैं जो कम से कम 8 GB की रिक्वायरमेंट करते हैं, तो वो अब इस लैपटॉप में आप इजीली चला पाएंगे। तो ये था भाई अपनी जो रैम को इंस्टॉल करने का प्रोसेस। उम्मीद करता हूँ आपको बहुत ही ज़्यादा ये वीडियो हेल्पफुल रही है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने सभी दोस्तों के साथ। उसके अलावा अगर आप किसी भी तरह की लैपटॉप से रिलेटेड कोई भी नॉलेज लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, हमें कमेंट करके बता दीजिए, मैं आपके लिए वीडियो जरूर बना दूंगा। उसके अलावा अगर आप कुछ भी परचेज करना चाहते हैं तो लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, जाइए आप अपने लिए रैम ले सकते हैं। अगर आप PC यूज़र हैं तो अपने लिए कुछ भी अगर प्रोडक्ट लेना चाहते हैं तो भी आप जाकर, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से जाकर आप ले सकते हैं। तो ये जो भाई वीडियो है स्पेशली मैंने उन लोगों के लिए बनाई जो कहते हैं रैम इंस्टॉल करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है। तो आपने देखा जस्ट मैंने एक स्क्रू ओपन किया और हमारी रैम जो है इंस्टॉल हो गई, कुछ भी उसके अलावा आपको ड्राइवर्स अपडेट नहीं करने, कोई भी एक्स्ट्रा वर्क नहीं करना। तो भाई लोग कैसी लगी वीडियो नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।